अब तक हम सभी ने केवल नॉर्मल ट्रैक्टर देखे हैं, लेकिन अब महिंद्रा वालों ने इसे एआई ट्रैक्टर बनाए हैं ना, जो खुद बोलते भी है। तो देखो, ये जितनी भी पहले ट्रैक्टर कंपनियां थी ना, महिंद्रा, स्वराज, सोनालिका, ये जितनी भी कंपनियां थी ना, वो सब पहले नॉर्मल ट्रैक्टर बनाया करती थी। लेकिन अब वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट ट्रैक्टर कंपनी महिंद्रा वालों ने इसे एआई ट्रैक्टर बनाया है ना, जो खुद से बोलते भी है। क्या आप मेरे को अपना नाम बता सकते हैं? मेरा नाम है मिस्टर टफ। मैं हूँ नया महिंद्रा 585 DI। हम जिस प्रकार एआई, चैट जीपीटी और जेमिनी का यूज करते हैं ना, वैसे हम ट्रैक्टर से कोई भी सवाल पूछ सकते हैं। और अगर आप इस ट्रैक्टर के फीचर्स के बारे में जानना चाहते हो ना, तो आप इससे सवाल पूछ सकते हो और भी कई सारी जानकारी आप इससे ले सकते हो। और सबसे खास बात यह है कि आप इस ट्रैक्टर पर अपना या अपनी फैमिली मेंबर का नाम भी लिखवा सकते हो। और इस ट्रैक्टर की लिफ्ट की कैपेसिटी 2000 kg तक है, मतलब सबसे ज्यादा वेट उठाने वाला लिफ्ट है।